ঘনিষ্ঠ আত্মীয়তা যখন শত্রুতায় পরিণত হয় তখন ধ্বংসলীলা ছাড়া আর কিছুই অবশিষ্ট থাকে না এবারে বাংলাদেশের সাথে ইচ্ছা অনিচ্ছায় এমনই এক পরিস্থিতি সৃষ্টি হয়েছে ভারতে বিগত দিনগুলোর নানা বিষয় নিয়ে বুধবার ঢাকার নয়াপল্টন থেকে আগরতলার কাছে ভারত বাংলাদেশের সীমান্ত আখাউড়া পর্যন্ত বিএনপির জাতীয়তাবাদী ছাত্রদল যুবদল ও স্বেচ্ছাসেবক দলের লং মার্চ করার উদ্যোগে প্রশাসনের করা নজরদারি জানা যায় আখাউড়া সীমান্ত পর্যন্ত সেই লং মার্চ করা হবে আর এই লং মার্চকে কেন্দ্র করে যে কোনো পরিস্থিতি মোকাবেলা করতে প্রস্তুতি নিয়ে নেয় রাজ্য প্রশাসনের সেনা বল কীরকম পরিস্থিতি আর কেন এই বিশাল সেনা বল মোতায়েন তা সংবাদ মাধ্যমকে জানান পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার এসপি কিরণ কুমারকে ऑलरेडी हम लोग पिछले एक हफ्ते से एक पुलिस भी दे दिया इधर सिक्योरिटी है, अल्ड़ी है, अल्ड़ी है, अल्ड़ी है, अल्ड़ी है अल्ड़ी उसके अलावा हम लोग बी एस से भी रेगुलर ट्रक में हैं तो उनके साथ भी हम लोग बॉर्डर एरियाज़ में और कम्युनिटी सेंसिटिव एरियाज़ में पेट्रोलिंग शुरू कर दिया है आप जैसे कि आप जानते हैं अभी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का मीटिंग भी होने वाला है जल्दी तो इसी बैकग्राउंड में अभी बॉर्डर का प्रति अभी सिक्योरिटी बढ़ा दिया है और हम लोग भी बहुत सतर्क है और वॉच रख रहे हैं सिचुएशन को और अच्छे से डिप्लॉमेंट किया है एक्स्ट्रा फोर्सेस भी मंगाया है और रेगुलर पेट्रोलिंग एरिया डोमिनेशन और जी एस एफ के लिए स्पेशल कोई आज के लिए भी हम लोग एक्स्ट्रा मंगाए हैं सी एस आर और सी आर पी एफ है और उसके अलावा बी एस एफ से भी हम लोग हैं और दोनों साथ में मिलते हैं जो भी हैं हम, हम प्लान किया उस तर, उस उस प्रोटेस्ट के लिए तैयारी चल रहा है उस हमारा <laughs> सीक्रेट इंफॉर्मेशन है हमारे इसलिए समझ नहीं ब्यूरो प्रहुर